अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से हैं। तो फ्रेंड्स, मेरे पास आज ये हायर की वॉशिंग मशीन है ऑटोमेटिक, ठीक है, जिसका मॉडल नंबर है HWM75918, ठीक है। तो इसका इशू ये है कि ये मशीन पावर ऑन ही नहीं हो रही। देखें, पावर ऑन उसका मैं कर रहा हूँ, नहीं हो रही। तो हम इसको पहले नीचे से हम चेक करेंगे, ठीक है, कि इसको सप्लाई आ रही है पीछे से। अगर सप्लाई आ रही है तो फिर इसकी किट का इशू है। तो पहले हम इसको आइए चेक करते हैं कि पीछे से सप्लाई आ रही है कि नहीं आ रही। तो मैंने ये इसका बैक कवर पहले ही खोला हुआ है, ठीक है। तो वो हम इसकी जो वायर्स हैं आपको मैं दिखाता हूँ। ये मेन वायर है इसकी, ठीक है। तो इसके साथ हम पहले कोई बल्ब लगा के कनेक्ट करके चेक करेंगे कि यहाँ पे करंट आ रहा है कि नहीं आ रहा। तो उसके बाद फिर हमें पता चलेगा कि अगर करंट आ रहा है तो फिर इसकी किट ख़राब है। तो अब मैं इसकी जो मेन वायर है इसके साथ बल्ब कनेक्ट करने लगा हूँ, ठीक है। हमने इसकी जो ब्लू और ये जो है ब्राउन कलर की वायर है, ये इसकी मेन वायर है, इनके साथ मैंने बल्ब लगा देना है, ठीक है। तो अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा, ताकि मेरी जो भी नई आने वाली वीडियो है आप तक पहले पहुंच सके। तो अब मैंने ये इसका बल्ब लगा दिया दोनों वायर्स के साथ, ठीक है। तो अब हम इसका जो पीछे से मेन स्विच है वो लगा देंगे, और अगर बल्ब जल पड़ा तो यानी कि इसकी जो मेन वायर है बिल्कुल ठीक है, इसको सप्लाई आ रही है और किट को भी सप्लाई आ रही है, और इसकी जो किट है वो उसमें मसला है। तो हम इसकी किट चेंज करेंगे। तो मैं अभी इसका स्विच ऑन करने लगा हूँ। मैंने जैसे ही इसका स्विच ऑन किया तो आप देख रहे हैं बल्ब ऑन हो गया, यानी कि इसको पीछे से सप्लाई आ रही है और इसकी किट का मसला है। तो हमने पहले ये पैनल के सारे पेज खोल लेने हैं, ठीक है, और इसका कवर भी ये बैक वाला खोल लेना है। अब मैं इसको पैनल को उठाऊंगा और इसके नीचे पीसीबी किट लगी हुई है। तो मैंने ये इसका पैनल खोल दिया। तो आपको ये जो किट नज़र आ रही है इसके अंदर 2 पीसीबी बोर्ड लगे हुए हैं, ठीक है। तो अब मैं इसमें आपको बताऊंगा कि हमने इसमें कौन सा पीसीबी बोर्ड चेंज करना है। तो पहले मैं इसको खोल लेता हूँ पीसीबी बोर्ड्स को दोनों को। इनके पहले हमने सबसे पहले जैक उतारने हैं, फिर हमने इनके पेज खोलने। तो मैंने इसके दोनों पीसीबी बोर्ड उतार लिए, तो हम इनको भी अलहदा कर लेंगे, ठीक है। तो मैं आपको बताता हूँ कि इसमें से कौन सा हमने चेंज करना है। तो जो ये वाला पीसीबी बोर्ड है इसको ये बिल्कुल ठीक है, क्योंकि ये कस्टमर ने पहले भी किसी से रिपेयर करवाया हुआ है। आपने ये देखा है, ये देखें, ये बिल्कुल ठीक है। तो हमने सबसे पहले ये जो दूसरा पीसीबी बोर्ड है जिसके ऊपर पावर ऑन और ऑफ के बटन लगे हैं, हम इसको पहले चेंज करके देखेंगे। जो मैंने पकड़ा हुआ है इसको, इस पीसीबी बोर्ड को हम पहले चेंज करके देखेंगे कि मशीन चलती है कि नहीं हमारी चलती। तो अब ये मैं पीसीबी नया ले आया हूँ, ठीक है। तो अब हम इसको वैसे ही वापस लगाएंगे जिस तरह हमने पुरानी पीसीबी हमने उतारी है। ये देखें, ये बिल्कुल न्यू पीसीबी हमने कंपनी से मंगवाई है, ठीक है। तो हम वैसे ही इसकी पीसीबी हम वापस लगा देंगे जैसे हमने इसकी पुरानी उतारी है। तो आइए अब हम इसकी जो पीसीबी न्यू है हम इसको वापस वहाँ पे लगाते हैं जहाँ से हमने उतारी है। तो उसके बाद अब ये जो ब्राउन और इसकी ब्लू वायर है ना, हमने ब्लू वायर के साथ अटैच कर देनी है वापस, और ब्राउन वायर के साथ अटैच कर देनी है, ठीक है। उसके बाद हम मशीन का स्विच लगाएंगे और मशीन को चेक करेंगे कि अब ये सही वर्क कर रही है कि नहीं। तो मैंने वायर्स लगा दी हैं। तो अब हम मशीन को पावर ऑन करते हैं। तो मैंने जैसे ही पावर ऑन का बटन दबाया, आप देख रहे हैं मशीन वैसे ही ऑन हो चुकी है, ठीक है। तो मैं जो सा बटन दबा रहा हूँ हर बटन अब इसका काम कर रहा है। तो अब हमारी ये मशीन जो है बिल्कुल ठीक हो चुकी है, यानी कि इसकी पीसीबी का इशू था, ठीक है। तो अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। तो इसी के साथ दीजिए मुझे इजाज़त। आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।